दोस्तों देख सकते हैं हम लोग का कंपनी में कितना गाड़ी कितना गाड़ी खड़ा है। अभी तो ये गाड़ी जाके जस्ट निकल रहा है। इधर भी बहुत ज़्यादा गाड़ी खड़ा है, क्या ही बता दें। आए हुए हैं कंपनी, लेकिन इतना गाड़ी खड़ा देख रहे हैं क्या है। ये तो पुराना ड्राइवर है यहाँ का, जो पहचान रहे हैं। कितना गाड़ी खड़ा है, गाड़ी उड़ी चल रहा है 20-22 खड़ा है। और साइड में कितना चल रहा है 60-70। और वैकेंसी यहाँ चालू है ना, अभी चालू है, अभी ले रहा है। अच्छा, वॉल्वो भी है, भारत बेंज भी है, दोनों है। तो इधर देख सकते हैं पूरा गैरेज भी, और इधर से गाड़ी उड़ी निकल रहा है। पूरा यहाँ लगे ना कि नहीं।